हठात पॉपकॉर्न सरीगले कौन करेंगे। आपण पॉपकॉर्न खाऊंच हठात पॉपकॉर्न सरीगला आपणकर आ पॉपकॉर्न खाइबा को इच्छा होची तेबे आपण कौन करेंगे ना मक्का को आनी हेयर स्ट्रेटनर रे एहीपरी 10 सेकेंड होल्ड करेंगे देन चमत्कार हो गला 10 सेकेंड रे आपणक मक्का पॉपकॉर्न ने कन्वर्ट हो गला ना चमत्कार। एहीपरी आपण मक्का को पॉपकॉर्न करी खाई परिबे। ए खुशी रे वीडियो को लाइक करी पेज को फॉलो कर दियंतु।